जो है आम में फल ज़्यादा आता है, मंजर ज़्यादा आता है, टिकोला ज़्यादा लगता है, उस वर्ष जो है बहुत तेज आंधी तूफान और पथराव ओला गिरने की आशंका होती है। ऐसा हमने भी देखा है कि जिस वर्ष जो है आम में बहुत ज़्यादा मंजर आया है, उस वर्ष जो है ओलावृष्टि हुई है, बहुत तेज़ बारिश हुई है, बहुत तेज़ हवा चली है, तूफान की आशंका बहुत ज़्यादा हमने भी देखा है। तो दोस्तों घबराना नहीं है, ये प्राकृतिक है। प्राकृतिक से लड़ना इंसानों की बस की बात नहीं है। प्राकृतिक जैसा चाहेगा, भगवान जैसा चाहेंगे